नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। और आ गए एक बार फिर से अपने पुराने लोकेशन में लगभग 2 से 4 महीने बाद। और आज है नवरात्रि का तीसरा दिन, तो आप सभी को जय माता दी, जय माता दी। और नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं, माता रानी का आशीर्वाद आप सभी के ऊपर बना रहे। फिलहाल सामने से आ रहा है 14800506 अप एंड डाउन बारमेर AC एक्सप्रेस, जो कि यशवंतपुर से चल करके बारमेर की ओर जा रही है। फिलहाल अगला स्टॉप जो है वो वसई रोड है और SHF मोड में WDP4 भी आ रहा है। बहुत ही प्यारा लग रहा है। Let's enjoy humming, honking and more. थोड़ा सा फ्रेम ऊपर नीचे होगा हल्का फुल्का, तो उसके लिए उसका रीज़न ये कि FPS 60 पे चालू है, इसलिए हल्का सा भी हिल रहा है तो एकदम स्मूथ वो हिलते ही जा रहा है फटाक से। आज की तारीख है 1 अप्रैल, पहला दिन अप्रैल का।